हेलो दोस्तों, आई एम निर्मल सैनी। वेलकम बैक टू आवर चैनल एंटी मेडिकल वर्ल्ड। दोस्तों, आई होप आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आपको पता ही होगा कि आज हम इस लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, डोंट वरी बिकॉज आपकी सारी प्रॉब्लम्स आज क्लियर हो जाएगी। बट अगर आप अपनी अटेंडेंशन दे रहे हो ना, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि आपका ध्यान भी यहीं पे होना चाहिए। और दोस्तों, आज हम इस लेक्चर में सिरप के बारे में पढ़ेंगे। यानी कि दोस्तों, जो ये पीने की दवाइयाँ होती है ना, उसको ही सिरप कहा जाता है। दोस्तों, इनके बारे में चर्चा करेंगे। इन दवाइयों में किन किन का कंपोजिशन पाया जाता है, और दोस्तों इन दवाइयों का कितनी मात्रा में यूज कब और कैसे लेना चाहिए, इन सब के बारे में इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, इस लेक्चर को लास्ट तक अटेंड करना, क्योंकि लास्ट तक अटेंड करोगे तो आपकी सारी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों, अब साफ़ी इसके बारे में पढ़ते हैं। दोस्तों, जो ये सिरप होती है ना, इसमें कंपोजिशन की बात नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो ये साफ़ी होती है ना, वो एक प्रकार की नेचुरल तरीके से बनाई जाने वाली सिरप होती है। जैसे कि दोस्तों आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे कि ये नेचुरल ढंग से बनाई जाती है। दोस्तों, इसमें नीम के पत्ते, हल्दी और कुछ फ्रूट्स का भी मिक्सर होता है। दोस्तों, जो ये साफ़ी होती है ना, वो एक प्रकार की इनर डिटॉक्स होती है, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे होंगे। दोस्तों, इसका मतलब होता है कि ये हमारे शरीर के अंदर के बैक्टीरिया को किल करने का काम करती है। और दोस्तों, ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाती है, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आराम से मिल जाती है। दोस्तों, अब इसके बारे में डोज की बात कर लेते हैं। यानी कि दोस्तों, इसका इस्तेमाल कब और कितनी मात्रा में करना चाहिए। दोस्तों, आपको याद रखना है कि इस साफ़ी को है ना, यानी कि बिफोर लंच, यानी कि मॉर्निंग में खाना खाने से पहले खाली पेट में लेना चाहिए। और दोस्तों, इसकी मात्रा आपको 5 ml ही रखनी है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही कड़वी होती है। और दोस्तों, इसको आफ्टर लंच, यानी कि खाना खाने के बाद भी यूज में लेना होता है। और दोस्तों, इसी की कैपेसिटी भी 5 ml ही रखनी है। और दोस्तों, इसको ड्यूरिंग नाइट, यानी कि रात में सोते टाइम भी इसका डोज लेना पड़ता है। दोस्तों, इसको नॉर्मली वयस्कों के लिए 5 ml यूज लेना चाहिए, और दोस्तों छोटे बच्चों के लिए 2.5 ml यूज में लेना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, जो ये साफ़ी सिरप होती है ना, वो बहुत वीक होती है। दोस्तों, ये जो साफ़ी होती है ना, उनका इस्तेमाल किन किन सिचुएशन में कर सकते हैं। दोस्तों, फर्स्ट है ब्लड प्यूरिफाई, यानी कि खून साफ करने में। आपको पता होगा कि जो ये साफ़ी होती है ना, वो एक प्रकार की डिटॉक्स सिरप होती है, यानी कि दोस्तों सफाई का कार्य करती है। दोस्तों, अब नेक्स्ट सिरप है लिव 52। दोस्तों, जो ये लिव 52 सिरप होती है ना, वो हिमालय फार्मेसी, यानी कि हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। दोस्तों, जो ये हिमालय फार्मेसी होती है ना, वो
एक प्रकार की इंडियन फार्मेसी ही है। और दोस्तों जो ये सिरप है ना वो मार्केट में लिव 52DS के नाम से आसानी से अवेलेबल होती है। दोस्तों लिव 52 लीवर से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या के लिए इस्तेमाल में ली जा सकती है। अब दोस्तों जो ये लिव 52 होती है ना उसके डोज की बात कर लेते हैं। यानी कि दोस्तों किसी लीवर में प्रॉब्लम वाले पेशेंट को ये इसको दे देना चाहिए। तो इसकी कितनी मात्रा होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए कि लिव 52 को बिफोर लंच यानी कि खाना खाने से पहले खाली पेट में देना चाहिए। और दोस्तों ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो एडल्ट यानी कि वयस्क लोग होते हैं ना उनमें लिव 52 की 5 ml की मात्रा यूज में लेनी चाहिए। और दोस्तों छोटे बच्चों के लिए ना 2.5 ml यूज में लेनी चाहिए। दोस्तों छोटे बच्चों का मतलब उनसे हैं जो खाना खा सकते हैं चल सकते हैं, छोटे बेबीज से नहीं है। और दोस्तों जो ये लिव 52 है ना वो आफ्टर लंच यानी कि खाना खाने के बाद भी यूज में लेनी चाहिए, अर्थात दोस्तों आफ्टरनून में लेना चाहिए। और दोस्तों ड्यूरिंग नाइट यानी कि रात में सोते समय इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों जो ये लिव 52 होती है ना उसको मॉर्निंग में खाली पेट में और आफ्टरनून में यानी कि खाना खाने के बाद और नाइट में यानी कि जब सोते टाइम है ना इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अब दोस्तों इसके इस्तेमाल की बात कर लेते हैं। दोस्तों जो ये लिव 52 सिरप होती है ना इसको किसी भी पेशेंट को जब जॉन्डिस यानी कि पीलिया रोग से संक्रमित होना तो उस सिचुएशन में लिव 52 का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों आपको जॉन्डिस के बारे में समझना हो तो हमारे चैनल पर विजिट करके आओ, वहाँ पर इसके बारे में ना सिंपल भाषा में समझाया गया है। दोस्तों अब नेक्स्ट है डाइजेशन में भी लिव 52 का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों जब भी कोई पेशेंट डाइजेशन यानी कि उसकी पाचन क्षमता खराब हो रही हो तो आप उस सिचुएशन में लिव 52 का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अब नेक्स्ट है इम्प्रूव एप्टीटाइट यानी कि दोस्तों भूख को बढ़ाने की सिचुएशन में लिव 52 का यूज किया जा सकता है। दोस्तों कभी कभी ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको प्रॉपरली भूख नहीं लगती यानी कि खाना खाने की इच्छा बिल्कुल नहीं होती तो आप उस कंडीशन में लिव 52 सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों लास्ट इस्तेमाल है ऑल लीवर प्रॉब्लम यानी कि दोस्तों किसी भी पेशेंट को लीवर से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या हो तो उस सिचुएशन में लिव 52 का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों हमने लिव 52 के बारे में पढ़ा जो कि एक प्रकार की लीवर से जुड़ी समस्याओं के लिए इस्तेमाल में की जाने वाली सिरप होती है और इसके डोज के बारे में भी पढ़ा। इस सिरप को पेशेंट को 3 टाइम यानी कि मॉर्निंग में खाली पेट, दोपहर में खाना खाने के बाद और नाइट में सोते टाइम लिव 52 सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। और दोस्तों ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल होने वाली मेडिसिन है जो कि मेडिकल स्टोर पे आराम से मिल जाती है। अब दोस्तों नेक्स्ट सिरप है डाइजिन। और जो ये डाइजिन सिरप एक प्रकार की
एंटी गैस होती है। दोस्तों, एसिडिटी और गैस से आराम पाने के लिए डाइजिन सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों, अब इसके कंपोजिशन की बात करें तो यानी कि इसमें क्या क्या पाया जाता है, इसकी बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि जो डाइजिन सिरप होती है ना, इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड तथा सोडियम, इन तीनों का कंपोजिशन पाया जाता है। अब दोस्तों, डाइजिन सिरप के डोज की बात करते हैं। यानी कि दोस्तों, जो ये डाइजिन सिरप होती है ना, उसका इस्तेमाल कितनी मात्रा में करना चाहिए। दोस्तों, इस सिरप का यूज इन एडल्ट यानी कि वयस्कों में 10 ml करना चाहिए। और दोस्तों, जो ये डाइजिन सिरप होती है ना, वो वयस्कों में दिन में 2 बार 10 ml यूज में लेनी चाहिए। इसको नॉर्मली ढंग से ऐसे समझ सकते हैं कि डाइजिन की 2 चम्मच या 2 ढक्कन यूज में ले सकते हैं। दोस्तों, इस सिरप की मात्रा एक बार में 10 ml होनी चाहिए। दोस्तों, इस सिरप को है ना बच्चों में केवल 5 ml और दिन में 2 टाइम्स इस्तेमाल करनी है। और दोस्तों, इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो डाइजिन सिरप होती है ना, इसको खाली पेट में लेना चाहिए। दोस्तों, वयस्क में डाइजिन का इस्तेमाल दिन में 3 बार भी यूज कर सकते हैं, बट ये पेशेंट की सिचुएशन पर निर्भर करता है कि उसको आराम मिलता है या नहीं मिलता 2 टाइम्स से। अगर 2 टाइम्स से आराम नहीं मिले ना, तो 3 टाइम्स भी इस सिरप को यूज में ले सकता है ताकि उसको आराम मिले। दोस्तों, इसे ना डॉक्टर को दिखाकर भी यूज में ले सकते हैं। यानी कि ये ख़त्म हो जाने के बाद डॉक्टर से सजेशन लेना चाहिए कि अब क्या करें। दोस्तों, अब इसके यूज की बात कर लेते हैं। यानी कि दोस्तों, किन किन सिचुएशन में डाइजिन का इस्तेमाल करना चाहिए। फर्स्ट है इंडाइजेशन, यानी कि दोस्तों, जब पाचन की समस्या हो ना, तब डाइजिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अर्थात दोस्तों, जब भी कोई पेशेंट जिसको आमाशय से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है ना, तो इस सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, नेक्स्ट यूज है गैस एंड एसिडिटी। यानी कि दोस्तों, जब किसी व्यक्ति को गैस की समस्या हो और उसके पेट में एसिडिटी जैसी समस्याएं हो, तो इन सिचुएशंस में डाइजिन सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब दोस्तों, लास्ट यूज है स्टोमक अल्सर, यानी कि दोस्तों, पेट में छाले होने पर भी जब किसी व्यक्ति को इस तरह की समस्याएं हो तो डाइजिन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अपन ने डाइजिन के बारे में पढ़ा। इसमें कंपोजिशन की बात करें तो इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम, इन तीनों का मिक्सचर पाया जाता है। दोस्तों, जब भी डाइजेशन और गैस जैसी समस्याएं वाले पेशेंट हो ना, तो उनको डाइजिन सिरप दे देनी चाहिए। दोस्तों, डाइजिन सिरप बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है, जो मार्केट में मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल होती है। अब दोस्तों, नेक्स्ट सिरप है नेरी। यानी कि दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि जो ये सिरप होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। क्योंकि दोस्तों, हम एक तरीके से इस सिरप को अमृत के समान कह सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, जो ये सिरप होती है ना, वो किडनी के पेशेंट के लिए जीवन दान देने के समान कार्य करती है।
दोस्तों जो ये नेरी सिरप है ना, वो एक प्रकार की आयुर्वेदिक दवा है। और दोस्तों ये मार्केट में ना नेरी के नाम से आसानी से मिल जाती है। दोस्तों इसमें कंपोजिशन की बात नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों ये ना एक प्रकार की आयुर्वेदिक दवा है। इसमें बहुत चीज़ों का मिक्सचर होता है। अब दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो जो ये नेरी सिरप होती है ना, वो एडल्ट में यानी कि वयस्कों में 10 ml दिन में 2 बार यूज में ली जाती है। और चिल्ड्रन की बात करें तो इसमें 5 ml दिन में 2 बार यूज में ली जाती है। दोस्तों जो ये नेरी सिरप होती है ना, उसको खाना खाने के बाद मॉर्निंग एंड इवनिंग में 2 टाइम्स लेनी है। दोस्तों जो ये नेरी सिरप होती है ना, इसके यूज यानी कि इस्तेमाल की बात कर लेते हैं। किन किन सिचुएशन में नेरी सिरप का यूज कर सकते हैं। फर्स्ट है किडनी स्टोन यानी कि पथरी जैसी समस्याओं में। दोस्तों जब भी किसी पेशेंट को पथरी की समस्या हो जाए तो इस सिचुएशन में नेरी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। इसके सेकंड यूज है यूटीआई में, यानी कि दोस्तों जब भी किसी व्यक्ति में यूरिन में इन्फेक्शन की समस्या हो जाए तो इस सिचुएशन में नेरी सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों यूरिन इन्फेक्शन बच्चों में बहुत अधिक होता है, तो इसके लिए आपको नेरी सिरप यूज में लेनी है, वो भी एक डॉक्टर के परामर्श के आधार पर। दोस्तों अब लास्ट यूज है किडनी डिजीज, यानी कि दोस्तों किडनी में किसी भी प्रकार की समस्या हो जाए ना, तो इस सिचुएशन में मरीज को नेरी सिरप दे देनी है। दोस्तों आई होप आपको इसके बारे में क्लियरली से समझ में आया होगा। दोस्तों जैसा कि हमने नेरी के बारे में पढ़ा, यह एक आयुर्वेदिक सिरप होती है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। इसके डोज की बात करें तो वयस्कों में 10 ml दिन में 2 टाइम्स देनी है, और बच्चों की बात करें तो 5 ml दिन में 2 टाइम देनी है। आप ये बात ज़रूर याद रखें कि जो नेरी सिरप होती है ना, उसको खाना खाने के बाद ही देना है। और दोस्तों जो ये नेरी सिरप होती है ना, वो पथरी के पेशेंट, यूरिन में इन्फेक्शन और किडनी डिजीज, इन तीनों सिचुएशन में दी जाती है। अब दोस्तों नेक्स्ट सिरप है जिंको विथ, सॉरी दोस्तों ये थोड़ा सा साइड मैनेज नहीं है, ये साइडों में से कट गया है, बट डोंट वरी दोस्तों, आपको समझ में आ रहा होगा। हाँ तो दोस्तों जो ये जिंको विथ सिरप है ना, वो प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले बेस्ट सिरप होती है। दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। दोस्तों इसके डोज की बात करें तो एडल्ट यानी कि वयस्कों में 10 ml बीडी, यानी कि दोस्तों 10 ml दिन में 2 बार दी जाती है। और दोस्तों चिल्ड्रंस यानी कि बच्चों की बात करें तो 5 ml बीडी, यानी कि 5 ml दिन में 2 बार दी जाती है। और दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो नॉर्मली खाना खाने के बाद में दी जाती है। दोस्तों इसके यूज की बात करें तो ये सिरप किस सिचुएशन में देनी चाहिए। दोस्तों ये सिरप इंक्रीज इम्यूनिटी, यानी कि दोस्तों किसी भी व्यक्ति में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए यह सिरप दी जाती है। दोस्तों जो जिंको विथ सिरप होती है ना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली सिरप होती है। अब दोस्तों नेक्स्ट सिरप है डेक्सोरेंज,
दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो नॉर्मली खून की कमी होने की सिचुएशन में और हीमोग्लोबिन, इन दोनों सिचुएशन में डेक्सोरेंज इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों जो ये डेक्सोरेंज सिरप होती है ना, वो नवजात शिशुओं के लिए भी बेस्ट होती है। दोस्तों जब कोई शिशु कुपोषण के कारण कमजोर होता है ना, तो इस सिचुएशन में डेक्सारेंज सिरप का इस्तेमाल करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों जो ये डेक्सारेंज सिरप होती है ना, इसमें इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें फेरिक अमोनिया सिट्रेट और साइनोकोबालामीन तथा फोलिक एसिड, ये तीनों मिक्सर रूप में पाए जाते हैं। दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो मार्केट में डेक्सारेंज के नाम से आसानी से अवेलेबल है। अब दोस्तों इसके डोज की बात करें तो यानी कि इसका डेक्सारेंज सिरप होती है ना, उसको किसी पेशेंट को कितनी मात्रा में और कब देना चाहिए इसकी बात करें। दोस्तों जो एडल्ट यानी कि वयस्क होते हैं ना, उनमें जो ये डेक्सारेंज सिरप 5 ml BD यानी कि 5 ml दिन में 2 बार देनी है। और दोस्तों आपको ये याद रखना है कि बच्चों में डेक्सारेंज सिरप को 5 ml ही देनी है, जो 2 बार। अब दोस्तों इसके यूज यानी कि इस्तेमाल की बात कर लेते हैं। दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, उनको किस किस सिचुएशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों फर्स्ट है एनीमिया। एनीमिया यानी कि खून की कमी होने पर दोस्तों, जब भी किसी व्यक्ति में खून की कमी हो जाती है ना, तो डेक्सारेंज सिरप को यूज में ले सकते हैं। और दोस्तों सेकंड है लो हीमोग्लोबिन, यानी कि दोस्तों जब भी किसी व्यक्ति में हीमोग्लोबिन कम हो जाए तो डेक्सारेंज सिरप का सजेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों जो ये डेक्सारेंज सिरप होती है ना, इसके शॉर्ट मतलब कि इसको शॉर्टली में ऐसे समझ सकते हैं कि फेरिक इसमें ना फेरिक अमोनियम सिट्रेट और साइनोकोबालामीन तथा फोलिक एसिड, इन तीनों का मिक्सर पाया जाता है, यानी कि कंपोजिशन पाया जाता है। और दोस्तों जो ये डेक्सारेंज सिरप होती है ना, ये डॉक्टर नॉर्मली प्रेगनेंसी में भी सजेस्ट करते हैं, क्योंकि दोस्तों जो ये सिरप होती है ना डेक्सारेंज, इसके कारण कमजोरी दूर होती है। दोस्तों ये है ना हीमोग्लोबिन और खून कम हो जाने की सिचुएशन में इस्तेमाल में ली जाती है। और दोस्तों वयस्कों और बच्चों में यह सिरप 5 ml दिन में 2 टाइम्स खाना खाने के बाद लेनी चाहिए। दोस्तों अब नेक्स्ट सिरप के बारे में पढ़ेंगे। इसका नाम है आर्बिटोन, यानी कि दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो डेक्सारेंज का सब्स्टिट्यूट होती है। ये सिरप भी खून बढ़ाने और हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करने के लिए यूज में ली जाती है। दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, इसमें इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें आयरन और विटामिन B12 और फोलिक एसिड यानी कि फोलिक अम्ल, इन तीनों का कंपोजिशन होता है। दोस्तों इसमें विटामिन B12 की बात करें तो इसकी कमी से व्यक्ति में मेमोरी लॉस हो जाती है, यानी कि मेमोरी मतलब कि याददाश्त चली जाती है। दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, वो मार्केट में
रैपिड के नाम से भी आसानी से मिल जाती है। दोस्तों इसके डोज की बात करें तो ये एडल्ट यानी कि वयस्कों में 5 ml दिन में 2 बार दी जाती है। और दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, ये चिल्ड्रंस यानी कि बच्चों में भी 5 ml दिन में 2 टाइम्स यूज में ली जाती है। और ये मोस्टली आपको याद रखना है कि नेरी सिरप को खाना खाने के बाद में यूज लेना है। दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, उनको किन किन सिचुएशन में यूज में ले सकते हैं। फर्स्ट है एनीमिया यानी कि दोस्तों शरीर में खून की कमी हो जाए ना, इस सिचुएशन में आर्बिटोन का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब सेकंड है लो हीमोग्लोबिन यानी कि दोस्तों जब भी व्यक्ति में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए तो इस सिचुएशन में भी आर्बिटोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, वो कुपोषण से जूझ रहे बच्चों के लिए भी बेस्ट सिरप होती है। दोस्तों जो ये आर्बिटोन सिरप होती है ना, वो खून की कमी और हीमोग्लोबिन की कमी इन दोनों सिचुएशन में यूज में ली जाती है। और दोस्तों इस सिरप में आयरन, विटामिन B12 और फोलिक एसिड इन तीनों का कंपोजिशन पाया जाता है। और दोस्तों आर्बिटोन सिरप को खाना खाने के बाद में देना है। दोस्तों अब नेक्स्ट सिरप है एरिस्टोजाइम। आपको इस सिरप को मोस्टली ध्यान में रखना है क्योंकि दोस्तों जो ये एरिस्टोमाइड सिरप होती है ना, एरिस्टोजाइम सिरप। दोस्तों अब नेक्स्ट सिरप है एरिस्टोजाइम। आपको इस सिरप को मोस्टली ध्यान में रखना है क्योंकि दोस्तों जो ये एरिस्टोजाइम सिरप होती है ना, वो पेट में जलन और गैस जैसी सिचुएशन में यूज में ली जाने वाली मोस्ट इम्पोर्टेंट सिरप होती है। दोस्तों जो ये एरिस्टोजाइम सिरप होती है ना, वो पाइनएप्पल फ्रूट्स के मिक्सचर से भी बनी होती है, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हो। दोस्तों जो ये एरिस्टोजाइम सिरप होती है ना, वो डाई स्टेज और पेप्सिन लिक्विड होती है। दोस्तों जो ये सिरप होती है ना, वो एक प्रकार की डाइजेस्टिव एंजाइम होती है। और दोस्तों ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल होती है। दोस्तों इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पेप्सिन, एग, एल्बुमिन और कुक्ड स्टार्च यानी कि पका हुआ स्टार्च, इन तीनों का कंपोजिशन पाया जाता है। आपको पता होगा कि जो ये पेप्सिन एंजाइम होती है ना, वो एक प्रकार की डाइजेस्टिव एंजाइम होती है। दोस्तों अब एरिस्टोजाइम सिरप के यूज के बारे में देख लेते हैं। यानी कि दोस्तों एरिस्टोजाइम सिरप को किन किन सिचुएशन में यूज में ले सकते हैं। फर्स्ट हार्ट बर्न्स यानी कि दोस्तों छाती में जलन की सिचुएशन में एरिस्टोजाइम सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों इंडाइजेशन की सिचुएशन में भी इस एरिस्टोजाइम सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों जब किसी व्यक्ति में पाचन सही तरीके से नहीं हो रहा हो तो इस सिचुएशन में इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों जो ये एरिस्टोजाइम सिरप होती है ना, ये पेट में बनने वाली गैस, इसको ठीक करने के लिए भी यूज में ली जा सकती है। और दोस्तों जो ये एरिस्टोजाइम सिरप होती है ना, वो एडल्ट यानी कि वयस्कों में 5 ml दिन में 2 टाइम्स
यानी कि 2 बार देनी चाहिए। और बच्चों में 2.5 ml दिन में 2 बार देनी है। और दोस्तों, इस एरिस्टोजाइम सिरप को खाना खाने के बाद मॉर्निंग में और नाइट में सोते टाइम देना है। दोस्तों, हमने एरिस्टोजाइम सिरप के बारे में पढ़ा। इसमें पेप्सिन, एग एल्बुमिन और पका हुआ स्टार्च, इन तीनों का कंपोजिशन पाया जाता है। दोस्तों, एरिस्टोजाइम सिरप में पाइनएप्पल फ्रूट्स का मिक्सचर पाया जाता है, जो कि एक प्रकार का डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करने का कार्य करता है। और दोस्तों, इस सिरप को किसी व्यक्ति में गैस की समस्या हो रही हो ना, तो उस सिचुएशन में भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, डोज तो नॉर्मली पता होना चाहिए है। अगर इसका ज़्यादा यूज कर लेना तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो इसकी मात्रा वयस्कों में 5 ml दिन में 2 बार और बच्चों में 2.5 ml दिन में 2 बार लेनी है। दोस्तों, अब नेक्स्ट सिरप है साइपोन। दोस्तों, इस सिरप में कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सिप्रोहेप्टेडिन और सोरबिटोल तथा ट्राइकोलिन, इन तीनों का कंपोजिशन पाया जाता है। दोस्तों, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सिरप होती है, जो भूख वजन बढ़ाने में मोस्टली यूज में ली जाती है। दोस्तों, ये सिरप मार्केट में मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल होती है। अब दोस्तों, इस सिरप में डोज की बात करें तो दोस्तों, इसको कितनी और कब इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, जो ये साइपोन सिरप होती है ना, वो वयस्कों में 5 ml दिन में 2 बार खाना खाने के बाद यूज में लेनी है। और बच्चों में 2.5 दिन में 2 बार खाना खाने के बाद देनी है। अब दोस्तों, इस सिरप के यूज के बारे में बात कर लेते हैं। यानी कि दोस्तों, जो ये साइपोन सिरप होती है ना, वो किन किन सिचुएशन में दे सकते हैं। दोस्तों, फर्स्ट है इंक्रीज एप्टीटेट, यानी कि दोस्तों, किसी व्यक्ति में भूख न लगने जैसी समस्याएं हो रही हो ना, तो भूख को बढ़ाने के लिए साइपोन सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, सेकंड है इंक्रीज वेट, यानी कि दोस्तों, वजन बढ़ाने की सिचुएशन में भी साइपोन सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, मान लो कि किसी व्यक्ति को वेट बढ़ाने की आवश्यकता है, तो इस सिचुएशन में व्यक्ति को साइपोन सिरप के बारे में सजेस्ट करना चाहिए। और दोस्तों, जो ये साइपोन सिरप का इस्तेमाल है ना, वो मेन न्यूट्रिशन यानी कि कुपोषण जैसी सिचुएशन में भी इस सिरप का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, जो ये साइपोन सिरप होती है ना, वो इंक्रीज वेट और भूख बढ़ाने, इन दोनों सिचुएशन में ली जाने वाली मोस्ट इम्पोर्टेंट सिरप है। दोस्तों, ये सिरप मार्केट में मेडिकल स्टोर पर आराम से मिल जाती है। दोस्तों, हमने लिव 52 में, मतलब कि जो सिरप होती है ना, इसमें जॉन्डिस के बारे में पढ़ा था। तो अगर आप जॉन्डिस के बारे में
पढ़ना चाहते हो ना तो प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो। दोस्तों, आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। और दोस्तों, आई होप कि आपको सिरप के बारे में समझ में आया होगा। दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, थैंक यू अगेन।